हाँ फ्रेंड्स, तो मैं आज बनाने जा रही हूँ लोकल चिकन। और ये देखिए आलू को मैंने फ्राई कर लिया है। और आलू को फ्राई करके निकालने के बाद ये देखिए मैंने प्याज को फ्राई कर रही हूँ। और ये देखिए प्याज को फ्राई कर कर प्याज का थोड़ा सा कलर आने के बाद अब हम इस पर ऐड करेंगे पाँचफोरन। और पाँचफोरन को ऐड करने के बाद हम अब इस पर ऐड करेंगे मिर्ची और तेज़पत्ते। और तेज़पत्ते देने से चिकन का स्वाद अच्छा लगता है। और उसके बाद हम ये देखिए प्याज को कलर आने के बाद चिकन दे दिया है। और मैं चिकन पे छोटे छोटे आलू भी ऐड करूँगी बिना फ्राई किया हुआ, उससे अच्छा होता है चिकन। और ये देखिए अभी ऐड कर रही हूँ नमक। और नमक ऐड करने के बाद अभी हल्दी ऐड कर रही हूँ। और हल्दी ऐड करने के बाद हम इस पर ऐड करेंगे जीरा लहसुन अदरक का पेस्ट। और वो पेस्ट देकर चिकन को अच्छे तरीके से मिलाएंगे। और अच्छे तरीके से मसाला को मिलाने के बाद ये देखिए चिकन का कलर कितना अच्छा हो गया है। और ये देखिए चिकन को मैंने इस तरीके से चला लिया है। और अभी फ्राई किया हुआ आलू भी दे देंगे। और फ्राई किया आलू देकर थोड़े से पकने के लिए छोड़ देते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा हो गया है, कितना सॉफ्ट हो गया है। और ये देखिए हमारा चिकन अभी रेडी होने वाला है। और ये देखिए हमारा चिकन अभी रेडी है। तो बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लोगों को चिकन कैसा लगा तो कमेंट करके बताइएगा।